ये रही बिजु बाबू प्रिय डाकटा। तो यही डाकटा सहायतार इंडोनेशियार प्राइम मिनिस्टर एवं तांको भाइस प्रेसिडेंट को रेस्क्यू करने जाते। तो यार बहुत हिस्ट्री रही तो से ओडिशा सरकार तो ये डाकटा को आनी पुणी पुनरुद्धार कर विजु पट्टनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट शोभा पाँच। सेपटे तिरंगा पताका फरफर उड़ू, बहुत सुंदर दृश्य। ये रही विजु पट्टनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट।